हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एफएस ग्रो चैनल पे। मेरा नाम है अरबाज मलिक, मैं हूँ एक एफएक्स एंड क्राउड आर्टिस्ट। तो मैंने सोचा कि यार इस बार एक ट्यूटोरियल निकाला जाए एक्सप्लोजन के ऊपर, जो कि डिटेल में हो। मैंने इससे पहले भी एक ट्यूटोरियल निकाल रखा है अपने चैनल पे, लेकिन वो इतना डिटेल नहीं है जितना मैं इसको बनाना चाहता हूँ। इस ट्यूटोरियल में मैंने सारे एलिमेंट्स के ऊपर बात की है, एक्सप्लोजन के ऊपर, ट्रेल्स के ऊपर, शॉकवेव के ऊपर। मैं दिखाता हूँ हम क्या बनाने वाले हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। एंड चलाता हूँ मैं इसको। तो हम इस तरीके का एक एक्सप्लोजन निकालना चाहते हैं, ठीक है। जिसमें एक्सप्लोजन है, ट्रेल्स हैं, शॉकवेव है। ओके। एंड उसको मैंने कुछ ब्रेक डाउन करके भी दिखा रखा है आपको, यहाँ पे देख सकते हैं आप। एक्सप्लोजन, शॉकवेव, ट्रेल्स, एक ओवरऑल लुक क्या होगा, ठीक है। तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। एंड अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहले इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे एक्सप्लोजन की, ठीक है। एंड जो ट्रेल और डस्ट है उनके लिए मैं सेपरेट से वीडियो बनाऊंगा, जो नेक्स्ट पार्ट आएंगे इसके। लेकिन इस पार्ट में बेसिकली हम फोकस करेंगे अपने एक्सप्लोजन के ऊपर। तो सबसे पहले हम उसके सोर्स बनाते हैं यहाँ पे। तो सबसे पहले मैं यहाँ एक ज्योमेट्री नोड लूँगा, और उसके अंदर जाके यहाँ पे मैं पायरोबर्स्ट सोर्स लूँगा। पायरोबर्स्ट सोर्स तो एक ये हुडनी ने प्रोवाइड करा है। हुडनी 19.5 में, आई थिंक 19 में भी है, और आई थिंक 18 में भी होगा, मुझे नहीं पता। लेकिन 19 में ये आप इसको जाएंगे। इस नोड में कुछ चीज़ें हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे शेप्स है। तो यहाँ पे अभी बर्स्ट टाइप एक्सप्लोजन है, तो आप देख सकते हैं इसको, ये एक एक्सप्लोड एमिशन हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। इसी तरह से और भी है, मजल फ्लैश है जो गन में होती है, ठीक है, वो है यहाँ पे। इसकी डायरेक्शन वगैरह आप चेंज कर सकते हैं। शॉकवेव है यहाँ पे, ये देखिए इस तरीके से। एंड इसको रियल टाइम पे चलाएंगे, ओके। और यहाँ पे ब्लास्टिंग से, जो आपने कभी ट्रेलर हुडनी 19 का जो ट्रेलर वगैरह आया होगा तो उसमें देखा होगा, इस तरीके से एक्सप्लोजन, जो बड़े एक्सप्लोजन होते हैं, गवर्नमेंट जो होता है उसको ब्लास्ट करके निकलते हैं, तो ऐसी रिंग्स बनती हैं, ठीक है। तो अभी हम बात करते हैं एक्सप्लोजन के ऊपर। तो यहाँ पे एक्सप्लोजन पे जाएंगे, एंड यहाँ पे एक बेसिक सा एक्सप्लोजन है, ये देखिए यहाँ पे। एंड मैं चाहता हूँ कि थोड़ा सा ज़्यादा वेरिएशंस हो इसमें, अलग अलग फ्रेम पे फटे, 3-4 एक्सप्लोजन हो, 5-6 एक्सप्लोजन हो जो अलग अलग फ्रेम पे फटे। तो सबसे पहले मैं इसको थोड़ा सा चेंज करना चाहता हूँ। मैं इसका जो नंबर ऑफ ट्रेलिंग है उसको कम करूँगा, क्योंकि मैं यहाँ पे और भी ऐड करने वाला हूँ। तो आई थिंक मेरे हिसाब से यहाँ पे ये ठीक है, 26 के आसपास ट्रेल ठीक है। एंड ट्रेल लेंथ जो है उसको थोड़ा सा बढ़ा देते हैं हम पीछे की तरफ, 1.5 के अराउंड, ठीक है। ये हो गया। अब यहाँ पे ये सिर्फ एक है, ठीक है। अब हम इसको और इंक्रीज़ करना है, तो मैं यहाँ पे एक सर्कल लूँगा, ठीक है, और इसको जेड एक्स प्लेन दे देंगे। एंड इस पर डालेंगे स्कैटर, ठीक है। इसका शेप थोड़ा सा स्ट्रेच वगैरह कर लेते हैं थोड़ा सा। हाँ, इस तरीके से हम इसको स्ट्रेच कर सकते हैं, तो थोड़ा सा ऐसे लेंथ में आ जाएगा। एंड यहाँ पे स्कैटर पॉइंट जितने आपके पास होंगे उतने ही वेरिएशंस में आपके एक्सप्लोजन्स होंगे। तो यहाँ पे ये जो इनपुट दे रखा है, इसका मतलब है कि एक्सप्लोजन कहाँ पे होगा, ठीक है, किस पॉइंट पे होगा। अगर मैं यहाँ पे नॉर्मली एक ऐड जनरेट करूँ, इसको लगा दूँ यहाँ पे, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे अभी कोई पॉइंट नहीं है, और ये भी सेंटर पे हो रहा है। मान लो कि मैंने यहाँ पे एक पॉइंट जनरेट किया, ऐड पॉइंट किया, और उसकी जो लोकेशन है मैंने वहाँ दे दी, ठीक है, यहाँ दे दी ऊपर। तो अब जो हमारा एक्सप्लोजन होगा वो उस पॉइंट पे होगा, ठीक है, उस पॉइंट के अकॉर्डिंग। तो सेम मैं वही चीज़ यहाँ पे क्रिएट करने की कोशिश कर रहा हूँ ऊपर। तो मैंने स्कैटर इसमें लगाया। तब यहाँ पे देख सकते हैं आप कि कितने सारे एक्सप्लोजन हुए, एक ही टाइम पे हुए, लेकिन हुए बहुत सारे हैं। एंड अगर स्कैटर पे कर दूँ तो बहुत सारे हो जाएंगे, क्योंकि इसमें थाउजेंड्स पॉइंट है। तो मैं यहाँ पे करता हूँ अबाउट 12 पॉइंट्स, ठीक है। ये देखो सब जगह पे पॉइंट्स है। और इसको कम कर देंगे इलिस्ट्रेशन को, एंड ग्लोबल सीट के अकॉर्डिंगली देख लेंगे पास पास में कौन से हैं। तो ये ले लेते हैं, ठीक है। इसके बाद जो हमारे पायरोबर्स्ट सोर्स है, यहाँ पे जाएंगे। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक ही साथ सारा एक्सप्लोजन हो रहा है, ठीक है। मुझे ऐसा नहीं चाहिए, मुझे थोड़े से वेरिएशन में चाहिए। तो यहाँ पे आप जाएंगे बर्स्ट एनिमेशन पे। तो यहाँ पे स्टार्ट फ्रेम दे रखा है, आप किस फ्रेम से इसको स्टार्ट करना चाहते हैं वो आप यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैं चाहता हूँ थोड़ी सी एनिमेशन के साथ हो। तो यहाँ पे आप जाएंगे, ये जो आइकन है इस पर क्लिक करेंगे, तो ये एक वेरिएशन क्रिएट करता है, ठीक है, स्टार्ट फ्रेम के अकॉर्डिंग। ये देखिए 0, 1, 3, ठीक है। तो इसको मैं 10 कर देता हूँ। तो ये देखिए ऐसे अलग अलग टाइम पे सब ब्लास्ट होंगे, ओके। इसके बाद यहाँ पे फ्रेम ड्यूरेशन मैं 9 दे देता हूँ। तो देखिए वो कुछ फ्रेम तक चला, एंड देन ब्लास्ट हो गया। ओवरऑल एक्सपेंशन आई थिंक ठीक है, इतना भी कम नहीं है, लेकिन थोड़ा सा अगर हम इंक्रीज़ कर सकें तो उस चीज़ को इंक्रीज़ कर सकते हैं, ठीक है, हल्की सी स्पाइकी देखने के लिए।
ओके, तो ये होगी। इसके बाद इनिशियल साइज़ जो है हमारा, इनिशियल साइज़ बहुत छोटा है, इसको थोड़ा बड़े लेवल पे करेंगे। तो इनिशियल साइज़ अभी हमारा ये है, तो इसको अराउंड इतना रहो, ठीक है, 4 के अराउंड, ठीक है, इतना ठीक है। अब देखेंगे इसको, तो ये काफ़ी बड़ा एक्सप्लोजन होगा, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, लास्ट फ्रेम पे देखते हैं कितना आ रहा है, इतना ठीक है। ओके, तो ये हो गया हमारा एमिशन हो गया। अब इसके एनिमेशन वगैरह भी हमने यहाँ से दे दी। अब इसमें देखते हैं कि हमें कौन कौन से एट्रीब्यूट जनरेट करने पड़ते हैं। अगर हम अलग से कोई एक्सप्लोजन बनाते हैं तो उसमें हम पायरो सोर्स लेना पड़ता है, जिसमें हम टेम्परेचर, बर्न, डेंसिटी डालते हैं। तो इस नोड में यहीं पे दे रखा है इन्होंने, एंड यहाँ पे डेंसिटी ऑलरेडी क्रिएटेड है, टेम्परेचर ऑलरेडी क्रिएटेड है, एंड यहाँ पे बर्न भी ऑलरेडी क्रिएटेड है। तो मैं यहाँ पे एक और ऐड करूँगा जो कि है डाइवर्जेंस, क्योंकि उसकी हमें नीड होती है एक्सप्लोजन में। यहाँ पे डाइवर्जेंस हमने ऐड किया, एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे हमारे पास इसको चलाएंगे तो अब देखिए यहाँ पे हमारे पास तीनों है, बर्न है, डेंसिटी, टेम्परेचर वगैरह सब है। इसके बाद यहाँ पे आउटपुट एट्रीब्यूट्स में आप वेलोसिटी भी दे सकते हैं। यहाँ पे देखिए वेलोसिटी, एम्पलीट्यूड, मतलब ठीक है ये एम्पलीट्यूड, अगर यहाँ पे आप वेलोसिटी को विजुलाइज कराएं तो ये देखिए सही लग रहा है। लेकिन अगर आप थोड़ा बहुत करना चाहें, लाइक एम्पलीट्यूड को और थोड़ा सा इंक्रीज़ करना चाहते हैं, स्केल को थोड़ा सा ऑफसेट करना चाहते हैं, इसको भी ले रहा है, इसको विजुलाइज हटा दो इसका यहाँ से। तो यहाँ तक हमारा सोर्स क्रिएट हो चुका है। अब यहाँ पे हम रेस्टराइज करते हैं जब, तो इसमें एक नोड दे रखा है, यहाँ पे क्विक सेटअप पे जाएंगे, यहाँ पे सोर्स वॉल्यूम, तो ये अपने आप ही जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो एक रेस्टराइज क्रिएट कर देगा, जिसमें कि आपको सब मिल जाएगा, डेंसिटी, टेम्परेचर, ये अपने आप ले लेता है जो उसमें। अगर आप यहाँ से लिंक है, अगर आप यहाँ से कुछ हटाते हैं तो वहाँ से भी ऑलरेडी हट जाएगा। जैसे कि मैंने डाइवर्जेंस हटा दिया तो अब देखिए यहाँ से डाइवर्जेंस चला गया, ठीक है। तो इसलिए ये इससे लिंक है, तो यहाँ पे एक क्रिएट कर लेते हैं अगेन डाइवर्जेंस, ठीक है, ये रहा, हो गया। बाकी यहाँ पे इन्होंने वेलोसिटी वगैरह एट्रीब्यूट ले रखे हैं, और इसके लिए यहाँ पे वॉक्सल साइज़ नॉर्मल है, तो मैं वॉक्सल साइज़ थोड़ा सा बढ़ाऊँगा इसका, क्योंकि मैं जिस लेवल पे इसको कर रहा हूँ वो बहुत ही बड़ा लेवल है यहाँ पे। तो हो सकता है कि वो मेरे पीसी की कॉन्फ़िगरेशन इतनी भी अच्छी नहीं है कि मैं इसको इस लेवल पे रन कर पाऊँ, तो मैं इसको अभी 0.5 कर लेता हूँ। एंड यहाँ पे मैं लगाऊंगा पायरो सॉल्वर। तब देखिए वो कितना टाइम ले रहा है, क्योंकि उसकी जो 0.1 है वॉक्सल साइज़, तो उसको भी हमें कम करना पड़ेगा। तो मैं एस्केप प्रेस करता हूँ एंड यहाँ पे 0.5 कर देता हूँ और इसको फर्स्ट फ्रेम पे ले जाता हूँ, ठीक है। और बेसिकली आप इसको लिंक ही कर दीजिए इसके साथ, कॉपी पैरामीटर, एंड इसको कर दीजिए पेस्ट रिलेटिव रेफरेंस यहाँ पे वॉक्सल साइज़ पे। ओके, तो यहाँ पे ये हो गया। एंड अब इसको रन करेंगे आप, तो ये देखिए इस तरीके से एक एक्सप्लोजन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, जो कि काफ़ी फास्ट चल रहा है इतने बड़े स्केल पे भी, क्योंकि हमने वॉक्सल साइज़ को बढ़ा दिया है, ठीक है। इसके बाद सबसे पहला काम है कि जो हमने डाइवर्जेंस वहाँ पे ऐड किया था वो यहाँ पे ऐड नहीं होगा। आप यहाँ पे देखेंगे डेंसिटी, टेम्परेचर, बर्न और वेलोसिटी है, लेकिन जो डाइवर्जेंस है वो आपको यहाँ नहीं मिलेगा। तो डाइवर्जेंस को ऐड करने के लिए मैं यहाँ पे नॉर्मली इसको चला रहा हूँ, तो नॉर्मली है अभी, लेकिन मैं यहाँ पे एक और ऐड करूँगा और उसका नाम दे देंगे, इसको थोड़ा सा चलाना पड़ेगा आई थिंक। तो यहाँ पे डाइवर्जेंस एंड नीचे भी डाइवर्जेंस, ठीक है, और उसकी वैल्यू 5 दे देते हैं अभी। एंड इसको अब रन करेंगे तो ये देखिए थोड़ा सा इसमें एक्सपेंशन आपको दिखा होगा, ठीक है। इसके बाद जो वाई एक्सिस है उसको बंद करेंगे, ऊपर से यहाँ पे सेटअप पे जाके जो बाउंड है यहाँ से वाई एक्सिस को बंद कर देंगे। ये बेसिकली उसके लिए होता है कि किस साइड से आप नहीं चाहते कि वो उस साइड एक्सपेंड हो, ठीक है, और कोलाइड करे। तो मैं चाहता हूँ कि ये वाई एक्सिस नीचे जो है नेगेटिव वाई पे कोलाइड करे और उसकी तरफ ना एक्सपेंड हो। तो अब देखेंगे आप, तो ये एज अ ग्राउंड इसको ट्रीट करेगा, ये देखिए, ठीक है, काफ़ी सही। एंड अब जो डिसिपेशन है उसको सही करेंगे, क्योंकि ये बहुत जल्दी गायब हो रहा है। ये देखिए स्मोक इतनी जल्दी गायब नहीं होती है इसकी। तो मैं यहाँ पे जाऊँगा फील्ड पे 0.001, ठीक है, बहुत ही कम कर दी मैंने। और जो फ्लेम एक्सपेंशन, जैसे हमने डाइवर्जेंस डाला है उसी तरह से हम यहाँ पे होता है एक फ्लेम एक्सपेंशन। तो यहाँ पे फ्लेम एक्सपेंशन होगा आपकी शेप पे, आई थिंक यहाँ पे रहा, इसको कर देंगे 0.7, ठीक है इसकी वैल्यू, लेकिन इसकी रेंज कर देंगे 0.1, ठीक है। एंड अब इसको चला के देखते हैं हाउ इज लुक। तो देखिए काफ़ी सही लग रहा है अभी, ठीक है, इसमें एक्सपेंशन वगैरह भी आ गया है, डाइवर्जेंस आ गया है, और डिसिपेशन भी हमने इंक्रीज़ कर दिया इसका। तो ये काफ़ी सही है। तो अब हमें क्या करना है, ये जो टेम्परेचर इसमें है
वो बायंसी के अकॉर्डिंग नहीं है। यहाँ पे आप देखेंगे अगर फील्ड पे जाके तो यहाँ डिसिपेशन है, ओ सॉरी, यहाँ पे आप देखेंगे बायंसी है, लेकिन ये टेम्परेचर के साथ लिंक नहीं है। ये टेम्परेचर के साथ लिंक होगी तो वो काफ़ी बढ़िया इफेक्ट देगा। अभी क्या हो रहा है, ये बायंसी नॉर्मली लग रही है, ठीक है। ये देख रहे हैं आप, शेप की शेप ऐसे है, ये ऊपर नहीं जा रही, ठीक है, सही से। तो मैं यहाँ पे जाऊँगा अपनी सोर्सिंग पे, एंड यहाँ पे जो पुल है टेम्परेचर, इसको कर दूंगा मैं ऐड। तो अब ये बायंसी के साथ आपका बिहेव करेगा। तो अब देखिए कितनी जल्दी आपकी जो शेप है, सब चीज़ें वो ऊपर जा रही हैं, ठीक है। तो यही चीज़ हमें चाहिए, लेकिन ये काफ़ी फास्ट है, हमें इसकी वैल्यू को कम करना पड़ेगा। एंड मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, 0.4 कर देते हैं इसको, एंड जो बायंसी है मेरी उसको भी कम करते हैं 0.5। तो अब ये कैसा लग रहा है, ओके, मच बेटर। एंड इसकी जो वेलोसिटी है उसको भी कम करेंगे, यहाँ पे 0.2 दे देंगे इसको। सी हाउ इट्स लुक। तो देखिए ये ऐसा लगा। अभी इसमें कुछ डिस्टर्बेंस नहीं है तो इतना इंटरेस्टिंग नहीं लग रहा है, ठीक है। इसमें डिस्टर्बेंस टर्बुलेंस ऐड करेंगे अब हम, ओके। तो मैं जाऊँगा यहाँ पे शेप पे जाऊँगा, एंड यहाँ पे जो डिस्टर्बेंस है उसको मैं इंक्रीज़ करूँगा। लाइक डिस्टर्बेंस हो गया हमारा, इसको करते हैं 50। टर्बुलेंस जो है, टर्बुलेंस को भी इनेबल करेंगे, एंड इसकी वैल्यू देंगे 0.75, अबाउट 1 के पास इसको रखेंगे हम, ठीक है। फिर 0.76 ये कर दिया हमने। बाकी इसका कंट्रोल फील्ड वगैरह ठीक है सब, लेकिन जो डिस्टर्बेंस की कंट्रोल फील्ड है वो हम देंगे इसको स्पीड के थ्रू, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे स्पीड दी है हमने, तो यहाँ से हम उसको ऑन भी करना पड़ेगा फील्ड पे जाके। ये क्या करती है, ये स्पीड के अलाउ करती है। लाइक जहाँ पे स्पीड नहीं है, जहाँ पे आपकी जो स्मोक है या फिर जो फ्लेम है वो अगर सेटल हो गई है, मतलब रुक गई है, एक तरीके से मूवमेंट में नहीं है, तो वहाँ पे डिस्टर्बेंस की हमें कोई नीड नहीं है, तो वहाँ पे वो नहीं करेगा। तो इसलिए हमने यहाँ पे स्पीड के थ्रू किया है यहाँ पे। एंड यहाँ पे इसको कर दो 1 to 5, एक रेंज 1 to 5, ठीक है। अब इसको रन करते हैं, देखते हैं कि कैसी लग रही है। नहीं, इसमें डिस्टर्बेंस वगैरह है। मच बेटर, मच बेटर, क्योंकि अभी रेजोल्यूशन इतना नहीं है तो इतना ज़्यादा आपको दिखेगा नहीं, ठीक है। अब मैं इसको इस नीचे पायरो सॉल्वर लगाता हूँ, सॉरी, अब मैं नीचे एक पायरोबिक वॉल्यूम लगाता हूँ इसको देखने के लिए सही से कि कैसा हमारा रेंडर हमें चाहिए। पायरोबिक वॉल्यूम ये लगाया मैंने यहाँ पे। एंड डेंसिटी नॉर्मल है, स्कैटर ऑन करेंगे, एंड स्कैटर की बाइंडिंग पे आप चेक करिए, यहाँ पे आपको टेम्परेचर मिलेगा, ठीक है, होना चाहिए, वरना तो ये वर्क नहीं करेगा। एंड स्कैटर पे 300 हम डाल देंगे यहाँ पे। तो अब देखिए कैसा लग रहा है। ये जो आपको जिटनीनेस दिख रही है ये वैसे नहीं दिखेगी रेंडर में, ये क्योंकि अभी लो रेज है बहुत। और एक तो इसका जो व्यू पोर्ट है इसका भी रेजोल्यूशन एक लिमिट पे होता है। यहाँ पे आपको दिखाता हूँ मैं, डी प्रेस करेंगे, टेक्सचर पे जाएंगे, एंड यहाँ पे देखिए लिमिट पे रहा है, लिमिट पे एक लिमिट रेजोल्यूशन है, तो इसलिए इतना ज़्यादा सही नहीं दिखता। बाकी ये इसका ठीक है। एंड यहाँ पे मास्किंग वगैरह है। अगर हम मास्किंग क्या करती है, जो स्मोक रहती है उसको मास्क करती है फ्लेम को। तो अगर मैं इसको हटा दूँ तो ये सिंपल फ्लेम आपको दिखेगी, जो उसके ऊपर की मास्किंग है स्मोक की वो नहीं दिखेगी। उसको कम ज़्यादा भी आप कर सकते हैं, ऐसे लाइक 0.2 है, इसको 0.3 कर दूँ अगर मैं, तो वो और ज़्यादा एमिट दिखेगी आपको, और ज़्यादा फायरी दिखेगी। या 0.1 कर दूँ तो और ज़्यादा स्मोकी दिखेगी, ठीक है। तो अभी मैं 0.2 ही रहने देता हूँ। एंड अब इसको चलाते हैं नॉर्मली, ठीक है। इसमें अभी हम कन्फाइनमेंट भी ऐड करेंगे, ठीक है, थोड़े से जो हमारी वॉक्स वेलोसिटी है उसको बर्स्ट करने के लिए। तो मैं यहाँ पे जाऊँगा एंड वर्टेक्स कन्फाइनमेंट, और इसका स्केल 5 दे देंगे या फिर 8 दे देंगे, जितना भी आपको सही लगे। अभी मैं चेक करता हूँ, अगर ज़्यादा होगा तो मैं कम कर दूँगा, ओके। आप ये चीज़ देख सकते हैं, नॉइज़ जो क्रिएट हो रही है कन्फाइनमेंट के थ्रू, वो आप देख सकते हैं। तो आई थिंक ज़्यादा हो गया, इसको 5 कर देते हैं। एंड अब चेक करेंगे, ठीक है, ये अपना आ गया है। अब ये जो हो रही है, जो फायर है वो बहुत जल्दी कूल हो रही है, कूल डाउन हो रही है, इस वजह से इतने फ्रेम में, मतलब 72 फ्रेम तक ही वो फायर रह पा रही। लेकिन मैं चाहता हूँ मेरी जो एक्सप्लोजन है वो काफ़ी ऊपर तक जाए, एंड उसका जो फ्लेम है वो इतनी जल्दी कूल डाउन ना हो। तो उसके लिए आपको यहाँ पे जाना होगा पायरो सॉल्वर में, एंड यहाँ पे सोर्सिंग में, यहाँ पे, ठीक है, एमिट फ्रॉम फ्लेम को भी ऑन कर लें, एंड यहाँ पे जाएंगे आप,
टेम्परेचर कूलिंग रेट ये है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इसको कर दूंगा 0.2। तो पहले 0.5 थी तो जल्दी वो ज़्यादा कूल हो रही थी, लेकिन अब मैंने इसको कम कर दिया है, ठीक है। तो अब देखते हैं कि कैसा आउटपुट आ रहा है हमारा, एंड इसको प्ले करेंगे। तो अब देखिए यहाँ पे फायर रेट काफ़ी ज़्यादा दिख रहा है पहले से, एंड जो आपकी फायर है वो ज़्यादा ऊपर तक रहेगी, ठीक है, जहाँ तक भी ये जाएगा। ये देखिए अभी तक भी वो है, ठीक है, 70 तक, फिर धीरे धीरे वो कूल डाउन होगी, ठीक है। अब थोड़ी शेपिंग वगैरह देख लेते हैं, इसकी शेप थोड़ी सी, मैं ये भी बहुत गोल टाइप शेप है, ठीक है, मैं चाहता हूँ उसको थोड़ा सा स्ट्रेच करूँ। तो ऊपर जाएंगे यहाँ पे सर्कल पे, एंड ये जो है इसको खींच दीजिए लंबा करके, जो पॉइंट्स है उसको भी वैसे आने चाहिए। तो मैं यहाँ पे सीट्स पे जाऊँगा इसके, ऐसे, एंड अब इसको चला के देखें तो ये ऐसे आ रहा है, लेकिन इसको थोड़ा सा और आई थिंक शेप में थोड़ी सी इसको बढ़ा देते हैं, ट्विकीनेस को। यहाँ से ये भी देख सकते हैं, ये ठीक है, ये देखिए। तो इसको ट्राई करते हैं एक बार, अलग अलग शेप के साथ आप चेक कर सकते हैं कि कैसा आपका एक्सप्लोजन आ रहा है। ये देखिए, ठीक है, ये सही है, ये थोड़ा सा इधर भी है, एंड बढ़िया लग रहा है। बाकी इसमें ट्रेल वगैरह लग के ये और अच्छा लगेगा शॉकवेव के साथ। तो अब ये तो हो गया लो रेजोल्यूशन पे, ठीक है। अब इसको हाई रेजोल्यूशन पे हमें को कैश करना है। तो कैश करने से पहले जो चीज़ मेन है वो देख लीजिए। यहाँ पे जाइए पायरो सॉल्वर पे, एंड यहाँ पे एडवांस आउटपुट पे जाइए। यहाँ पे हमें इतने सारे एट्रीब्यूट नहीं चाहिए, क्योंकि ये फालतू में ही स्पेस आपका कंज्यूम करते हैं। हमें वेलोसिटी नहीं चाहिए, CD नहीं चाहिए, फ्लेम नहीं चाहिए, हमें सिर्फ डेंसिटी और टेम्परेचर चाहिए। इसको कन्वर्ट टू VD भी कर दीजिए, एंड यूज 16 बिट फ्लोट वैल्यू कर दीजिए, जिससे कि ये थोड़ा सा जितना स्पेस पहले ले रहा था उससे हाफ स्पेस अब कवर करेगा, ठीक है। एंड इतना करने के बाद यहाँ पे नॉर्मली लगाइए फाइल कैश, और फाइल कैश लगाने के बाद यहाँ पे इसका नाम चेंज कर दीजिए एक्सप्लोजन, और यहाँ पे जो बेस नेम है इसमें ले लीजिए नोड नेम। तो अब यहाँ पे आपका नोड नेम लेगा, तो आपका फाइल का पाथ आपको यहाँ पे दिख जाएगा जो आपको ले रहा होगा ये, ठीक है, वो चीज़ है। एंड सेव टू डिस्क, सिमुलेशन, फ्रेम रेंज वगैरह आप चेक कर लीजिए। एंड इसको सेव करने से पहले, इसको रन करने से पहले आपको यहाँ पे इसका वॉक्सल साइज़ कम करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं बताता हूँ कि मैंने क्या किया है, मैंने इसको 0.2 किया, ठीक है। अभी मैं इसको मैनुअल पे कर देता हूँ, मैंने इसको 0.2 किया। मैंने इसको 0.1 पे भी रन किया था, लेकिन वो बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम कर रहा था, एंड 0.2 पे इतना कंज्यूम नहीं किया, 1 आवर के अराउंड वो कैश हो गया था, ठीक है। तो आप इसको 0.2 पे कर, लेकिन आपके सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन अच्छी है तो आप इसको 0.1 पे, 0.15 पे ही कर सकते हैं। तो मैं इसको कैश करता हूँ, एंड मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में आपको, जिसमें मैं इसको दिखाऊंगा कि कैसा आउटपुट आया इसका कैश होने के बाद, एंड ट्रेल पे हम फिर बात करेंगे। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।